पहले मेरा गाड़ी ऐसा दिख रहा था, मेरा भी गाड़ी ऐसा ही दिख रहा था, लेकिन अब चेंज हो गया आ गया है। और इसमें पैसा बहुत ज़्यादा ही लग गया अभी। तो हम लोग शोरूम पहुंच गए हैं। और देखिए यहाँ साइड में कितना गाड़ी लगा हुआ है। हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल में। तो आज हम जा रहे हैं गाड़ी सर्विसिंग करवाने के लिए। तो अभी गाड़ी सर्विसिंग कराने के लिए जाएंगे। ये मेरा गाड़ी, जो बबलू, राज ये लोग कहीं और जा रहा है, इन लोग से लेना देना नहीं है। तो ये मेरा गाड़ी है और हम अभी सर्विसिंग करेंगे इसको। डेढ़ दिन हो गया सर्विसिंग से ना हम आए, इसको नहीं है। तभी जाएंगे, एकदम पूरा सर्विसिंग कराएंगे। आप लोग पूरा इन तक देखे वीडियो। तो आगे मिलते हैं अभी। तो हम लोग निकल गए हैं और बबलू मेरा बाइक चला रहा है और हम पीछे बैठे हुए हैं। अभी देखिए कौन से तो दिखाते सर्विसिंग। तो हम लोग शोरूम पहुंच गए हैं। देखिए शोरूम पीछे चला, पीछे। तो अभी इधर सर्विसिंग कराएंगे, इधर जाके अभी अंदर दिखाते हैं। तो हम लोग शोरूम पहुंच गए हैं। और देखिए यहाँ साइड में कितना गाड़ी लगा हुआ है जो खराब है। अरे वो देखिए इधर आप लोग को आरसी दिखाते हैं। आरसी का आगे का बॉडी पूरा ख़त्म हो गया है। तो देख सकते हैं पहले मेरा गाड़ी ऐसा दिख रहा था, मेरा भी गाड़ी ऐसा ही दिख रहा था, लेकिन अब चेंज हो गया। मेरा गाड़ी तो आप लोगों को पता है, रेड करवा लिया है, कुछ कीट उट लगवा लिया, तो मेरा गाड़ी पूरा चेंज हो गया है। तो अभी तक पूरा पीछे से खाली कर दिया है, पीछे से पूरा लंगटा कर दिए। बैठे चाय पिए और मेरे साथ ये लोग भी आया है। ये लोग भी चाय पिया है और कप भी ले गया। तो अभी हम लोग बैठे हुए हैं। गाड़ी सर्विसिंग होने के लिए चल गया है। तो सर्विसिंग होता है और आप लोग को दिखाते हैं गाड़ी जो पूरा साफ सुथरा रहेगा। और लोग लास्ट तक वीडियो में बने रहें। और जो नए हैं सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक कमेंट शेयर करें। गाड़ी सर्विसिंग हो चुका है और अभी हम बाहर आए हैं। तो अभी हम घर जाएंगे तो आप लोग गाड़ी दिखाते हैं मेरा भी कैसा हुआ है कैसा नहीं। तो बबलू उधर चला रहा है और हम लोग शोरूम के बाहर है। जैसे कि मेरा गाड़ी आ गया है और इसमें पैसा बहुत ज़्यादा ही लग गया। अभी पूरा हैवी टाइप से खर्चा लग गया पैसा। तो कुछ देख रहे पैसा, गाड़ी में पूरा पैसा छीट दिया एकदम। इतना पैसा ना कि मत बोलिए। और बहुत कुछ चेंज करवाए हैं, बाकी बात जो है, लेकिन 5-6 हज़ार लगा। तो वीडियो यहीं पर एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे।